जय श्री राम। मेरा नाम गगन है। मुझे पिछले 3-4 दिनों से सांस में तकलीफ़ हो रही थी। उसके अलावा मुझे सर्दी खांसी और कफ़ की समस्या थी, जिसके कारण मेरा सांस बार बार उखड़ रहा था। बोलने में तकलीफ़ हो रही थी, ज़्यादा बोला नहीं जाता था। थोड़ा सा चलता था तो सांस उखड़ता था, बोलता था तो सांस उखड़ता था। तो मुझे किसी ने अरुण भाई के नंबर दिए। व्हाट्सएप के माध्यम से मैंने अरुण भाई से संपर्क किया, अपनी समस्या, अपने रोग के बारे में बताया। तो अरुण भाई ने मुझे कुछ उपचार बताए मेरी समस्या सुनने के बाद। पहला उपचार उन्होंने ये बताया कि मैं अजवाइन के पानी की भाप लूं, भीमसेन कपूर डालकर या अमृत धारा डालकर, और नाकों में सरसों का तेल लगाकर। तो मैंने वो किया। उससे मुझे तुरंत 10 मिनट के अंदर काफ़ी आराम मिला भाप लेने के बाद। और मेरी जो सांस उखड़ रही थी उसमें भी मुझे काफ़ी फ़र्क दिखा। रात को मैं चैन से सो पाया और मेरा जो बलगम था, कफ था, वो भी मेल्ट होके बाहर आने लगा। दूसरा उपचार, भाई जी ने मुझे ये बताया कि मैं घर पर ही रसोई के अंदर से ही कुछ औषधियाँ उन्होंने बताई, जैसे मुलेठी, काली मिर्च, सौंठ, गुड़, तुलसी का पत्ता, अजवाइन, इन सबको इमाम दस्ते में बारीक पीस कर पीस और घोट कर 2 चम्मच पानी मिलाकर इनको लेने के लिए पेस्ट बनाकर इनको खाने के लिए इन्होंने हमें बोला। वो खाने के पश्चात मैंने 2 दिन में 2 बार वो चीज़ करी, जिससे मुझे आज दूसरा दिन है तो मुझे काफ़ी फ़ायदा मिला। मेरी खांसी में भी काफ़ी सुधार आया, मेरी जो सांस की तकलीफ़ थी उसमें भी काफ़ी सुधार आया।